मोबाइल में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत किया जा रहा है। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले हैं कि एक हमारे पास कस्टमर का सैमसंग गैलेक्सी M13 मॉडल आया है। इस फ़ोन में जैक फॉल्टी होने का कस्टमर ने बताया कि जैक ख़राब हो गया, चार्जिंग नहीं ले रहा है। तो आज हम इसको चेक करेंगे और इसमें नया जैक बिठाएंगे। चार्जिंग बेस ये C टाइप है और हम इसमें आज रिप्लेसमेंट करके बताएंगे कि फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसको चेक करके आपको दिखा रहे हैं कि वाकई ये ख़राब है या नहीं, क्योंकि इससे मालूम पड़ेगा कि है सही है या ख़राब है। फिर हम सबसे पहले चार्जर इंसर्ट करके देखेंगे कि ये ख़राब है या नहीं है। तो देख सकते हैं आप कि ये अंदर की तरफ इंसर्ट करने से भी ये चार्जिंग इंसर्ट नहीं हो रहा है। इससे मालूम पड़ रहा है कि ये ख़राब है। इस तरह से मैं इसको अंदर की तरफ इंसर्ट कर रहा हूँ, इन कर रहा हूँ, उसके बाद भी ये इन नहीं हो रहा है, तो ये फॉल्टी दिख रहा है। तो पहले हम फ़ोन डिसेंबल करेंगे और उसके रिप्लेसमेंट करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये नया चार्जिंग बेस है। ये फॉल्टी था, जो ख़राब था वो ये है और ये नया है। दोस्तों, हमने नया बेस चार्जिंग जैक बिठा दिया है। अब हम इसका टेस्ट करेंगे कि हमारा सक्सेस हुआ या नहीं हुआ। तो आप बने रहे वीडियो में। देखिए, फाइनली ये कनेक्ट हो गया, चार्जिंग शो कर दिया, चार्जिंग लोगों में आ गया। और अभी ये देखिए चार्ज ले लिया, चार्ज लेना चालू कर दिया। 27% है। हम वेट करते हैं कि हमारा चार्जिंग परसेंटेज आगे जा रहा है या नहीं जा रहा है। ये देखो, ये फॉल्टी था, ये ख़राब है, वो इधर है और मैंने नया बिठाया। वेट कर, ये देखिए 27 था, अभी 28 हो गया। हम थोड़ा, तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और
शेयर भी करें और हमारे चैनल को फॉलो करें। हम आपके लिए अलग अलग फ़ोन का जिस तरह नए नए फॉल्ट है वो फाइंड करके दिखाएंगे और नेक्स्ट वीडियो भी लाएंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।